छोटे बच्चों की खांसी ठीक करने के लिए ये घरेलू नुस्खे काफ़ी अच्छे होते हैं। अगर आपके भी बच्चे खांसी से परेशान हैं तो ऐसे में आप बच्चे को हल्दी वाला दूध पिला सकते हैं। हल्दी वाले दूध से भी बच्चों की खांसी में काफ़ी ज़्यादा आराम मिलता है। आप भी बच्चे को हल्दी वाला दूध रात के टाइम पिला के सुला सकते हैं। छोटे बच्चे को आप जायफल भी दे सकते हैं। जायफल भी काफ़ी अच्छा होता है। अगर आपका बच्चा 1 साल से ऊपर है तो आप बच्चे को शहद भी दे सकते हैं। शहद भी काफ़ी अच्छा होता है गले की खराश को ठीक करने के लिए। आप अपने बच्चे को शहद दे सकते हैं। बच्चे को आप काढ़ा बनाकर भी 1-2 चम्मच पिला सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। हल्के गुनगुने पानी में नमक डाल के गरारा कराएं बच्चों